अगर आप भी एक वीडियो एडिटर हैं तो ये वीडियो आपके लिए। लेट्स सपोज कि अगर एक चाय बनाई जाए और उसमें चीनी या शक्कर ना डाली जाए तो आप उस चाय को क्या बोलोगे? ऑफ कोर्स फीकी चाय। इसी तरह वीडियो एडिटिंग में भी अगर साउंड इफेक्ट्स ना हो तो वीडियो एडिटिंग भी फीकी फीकी होती है। अब मेन मसला ये है कि साउंड इफेक्ट्स कहाँ से लिए जाएं। तो मैं हूँ ना, मुझे फॉलो कर लो और रील को सेव कर लो ताकि तुम भूल ना जाओ। सबसे पहले आपने अपने किसी भी ब्राउजर में जाकर सर्च करना है मिक्सकिट। इस वेबसाइट पे आपको हर किस्म के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे जो कि आप अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री।